नीले पंखों वाली चिड़िया। एक घने जंगल के किनारे बसे छोटे से गांव के पास एक विशाल पीपल का पेड़ था। उसी पेड़ पर रहती थी एक सुंदर नीले पंखों वाली चिड़िया, जिसका नाम था नीरा। उसके पंख आसमान जैसे नीले थे और आवाज इतनी मधुर कि सुबह होते ही पूरा जंगल उसकी चहचहाहट से जाग उठता था। नीरा बाकी चिड़ियों से थोड़ी अलग थी। वो केवल उड़ना और दाना चुगना ही नहीं चाहती थी, बल्कि दुनिया को समझना चाहती थी। वह नीचे खेतों में काम करते किसानों को देखती, बच्चों को खेलते देख मुस्कुराती और नदियों के बहते पानी से बातें करती। एक दिन जंगल में भयंकर आंधी आई। तेज हवा और बारिश ने कई पेड़ों को गिरा दिया। नीरा का घोंसला भी टूट गया और उसका एक पंख घायल हो गया। उड़ न पाने के कारण वह जमीन पर गिर पड़ी। उसी समय गांव का एक छोटा लड़का मोहन उसे देखता है। मोहन दयालु था। उसने नीरा को धीरे से उठाया और अपने घर ले गया। मोहन की मां ने नीरा के पंख पर हल्दी और तेल लगाया और उसे आराम करने के लिए एक टोकरी में रखा। कई दिनों तक मोहन नीरा को दाना पानी देता रहा। नीरा डरने लगी थी, पर इंसानों की करुणा देखकर उसका डर धीरे धीरे भरोसे में बदल गया। कुछ ही दिनों में नीरा का पंख ठीक होने लगा। वह फिर से अपने पंख फड़फड़ाने लगी। एक सुबह जब सूरज की किरणें आंगन में पड़ी, नीरा उड़ने के लिए तैयार थी। मोहन ने उसे खुले आकाश की ओर छोड़ दिया। नीरा ने उड़ते हुए एक बार पीछे मुड़कर मोहन की ओर देखा, जैसे धन्यवाद कह रही हो। नीरा वापस अपने पीपल के पेड़ पर पहुंची, पर अब वह पहले जैसी नहीं थी। उसने जंगल की सभी चिड़ियों को इंसानों की अच्छाई के बारे में बताया। अब जब भी गांव के लोग खेतों में काम करते, चिड़ियां उनके आसपास मंडराने लगीं। मानो जंगल और गांव के बीच एक नया रिश्ता बन गया हो। नीरा रोज सुबह गांव के ऊपर उड़ती और मधुर गीत गाती। मोहन जब भी उसकी आवाज सुनता, मुस्कुरा देता। उसने सीखा कि करुणा और प्रेम से किया गया छोटा सा काम भी जीवन बदल सकता है। और नीरा ने सीखा कि ये दुनिया केवल उड़ान की नहीं, बल्कि विश्वास की भी है।